से मैंने आज मसलब्लेज का एल कार्निटाइन मंगाया है। हेल्थ कार्ड से इसलिए मंगाया कि सस्ते मिल जाते हैं, दुकान पे बहुत महंगे मिलते हैं। दुकान पे इसका प्रिंट रेट 849 है और ये मुझे हेल्थ कार्ड से 460 रुपये में मिल रहा है। तो दुकान वाले ज़्यादा मार्जिन लेते इसलिए महंगा देते हैं। हेल्थ कार्ड से अच्छे प्रोडक्ट मिलते हैं। बस इसकी कॉपी मसलब्लेज के अंदर कोड इसमें 500 mg एक 60 कैप्सूल है, जो कि आप कोई भी किसी भी कंपनी का एल कार्निटाइन देख लेना, इतना सस्ता आपको नहीं मिलेगा जितना ये मिल रहा है। क्योंकि ये अपने देश में बनती है, अपने देश की कंपनी अपने देश में बढ़ रही है। बाहर से आते हैं उनको इम्पोर्ट वगैरह टैक्स बहुत ज़्यादा लगते हैं, इसलिए वो बहुत महंगे हो जाते हैं। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। इसके ऊपर ये कोड लिखा हुआ है, इसको आप इस पे नंबर लिखा उस पर SMS करके जान सकते हैं कि ओरिजिनल है आप फेक है। इसकी मसलब्लेज की साइट पर भी भर के इसको देखा जा सकता है, तो इसकी डुप्लीकेट तो हो ही नहीं सकती। तो सीधा मतलब ये है कि आपको मसलब्लेज खरीदना है कहीं से खरीद लेना, दुकान से या ऑनलाइन से इसके फेक मिलने के चांस है ही नहीं, क्योंकि ये कोड बाहर वाले थोड़ी बना सकते हैं, कंपनी बना सकती है। और इसके अंदर ये कैप्सूल 500 mg एक कैप्सूल है, 60 मिल रही है आपको। ये आपके फैट को बर्न करके यानी इसको एनर्जी में बदलते हैं। जैसे आप जिम में जाओगे एक्सरसाइज करते हो तो ये कैप्सूल खाने पर ये आपको एनर्जी में बदलते हैं। वो एनर्जी में बदल के आपकी मसल गेन करने में हेल्प करें, आपका फेट भी कम हो जाएगा और आपकी मसल भी बनती रहेगी। इसका फ़ायदा है। कब लेना, इसके ऊपर एक कैप्सूल लिखा हुआ, आप 2 भी ले सकते हैं, 1 भी ले सकते हैं, मर्जी आप। इसको जिम जाने से 1-2 घंटे पहला ले लो।